الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوادم بطيب ذكره ورياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي مرشدي ومولاي أدام الله فيوضهم القدسية محترم المقام سجادة نشين سلسلة عليا يعقوب يا متذله العلي خلفائے کرام علماء عظام برادران طریق اللہ جل شانہ و عم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ولی کامل کی نسبت سے وابستہ فرمایا, اسی نسبت کے طفیل ہم غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی نسبت رکھتے ہیں. محترم بزرگوں اور دوستو, اولیاء اللہ کے جو تعلقات ہمارے ساتھ ہے, ان کے فیضان کو جو ہم مانتے ہیں, ان لوگوں کو یہ بات ضروری ہے کہ وہ اس بات کو اچھی طرح سے ذہن نشین کرے کہ اولیاء اللہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ان کو مرنے نہیں دیتا. جو اللہ کے ساتھ رہتے ہیں, جن کے ساتھ حی اور قیوم والی ذات رہتی ہے, اسے موت کیسے آتی ہے؟ آج ہم فیضان غوث اعظم اور فیضان نوری رضی اللہ عنہما کے عنوان سے جمع ہے. یہ دو حضرات, دو کہیں یا ایک کہیں, بات ایک ہی ہوگی. نام دو ہے مگر پہچان میں دو ایک ہے. تو یہ ان کا فیضان جو ہم لینے آئے ہیں, فیضان لینے کے لیے پہلے اس بات کو عقیدے میں بٹھانا ضروری ہے کہ وہ زندہ ہے. ایک گروہ وہ ہے جو ہم ہرگز اس بات کو نہیں مانتے, وہ تو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اولیاء مردہ ہے, اور وہ لوگ جو زبان سے تو کہتے ہیں اولیاء زندہ ہے, سن کر کہتے ہیں, ان کو بھی یقین نہیں کہ کیسا زندہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حول و قوت سے جس آیہ کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا, یہ آیت وہی لوگ پڑھتے ہیں جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ اولیاء مردہ ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ شان ہے کہ اسی آیت سے اولیاء کی حیات کو ثابت کر رہا ہے. جس آیت کو لے کر یہ بتاتے ہیں کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, لہذا ہر ایک کو مرنا ہوگا, کوئی زندہ نہیں رہے گا. یہی آیت
फिर यही ये बता रही है कि औलिया जिंदा है, उनको मौत नहीं है, वो मरकर भी जिंदा है, वो फना नहीं होते। दलील क्या है? छोटी सी बात पर अगर गौर करेंगे तो बात खुल जाएगी। कुरान करीम का एक एक लफ्ज, हम जैसे बात करते हुए एक आध लफ्ज इधर से उधर से जुबान फिसल कर निकल जाता है, वैसा नहीं है। वो जुबान रिसालत से जो लफ्ज निकला है वो नफ्स से नहीं निकला, वमा यंतिक अनिल हवा। जुबान रिसालत को अल्लाह तबारक व ताला नफ्स के ख्वाहिश से इसलिए पाक किया कि अल्लाह इस जुबान पे अपना मंशा उतार रहा है, इसलिए उस जुबान को हमेशा के लिए नफसानियत से पाक फरमा दिया। अब अल्लाह क्या फरमाता है, जरा गौर तो करे इस आयत पर। कुल्लु नफ्सिन, हर नफ्स वाले को, हर नफ्स वाले को मौत का मजा चखना है, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। यहां कुरान ने कुल्लु जिस्मिन नहीं फरमाया, हर जिस्म को मौत का मजा नहीं फरमाया, कुल्लु कल्बिन नहीं फरमाया, हर कल्ब को मौत का मजा नहीं फरमाया, कुल्लु रूहिन, रूह को मौत का मजा चखना है, नहीं फरमाया। यहां नफ्स का लफ्ज अल्लाह ने क्यों इस्तेमाल किया, हालांकि इंसान जिस्म कल्ब और रूह से मिला हुआ है, उसके अंदर जिस्म भी है, रूह भी है, कल्ब भी है, ये सब रहने के बावजूद अल्लाह ने ना जिस्म का नाम लिया, ना रूह का नाम लिया, ना कल्ब का नाम लिया। तो पता चला कि मौत ना जिस्म को है, ना कल्ब को है, ना रूह को है, किसी चीज को नहीं है। ये जिस्म कैफियत बदलता है बस। जिस्म को जब हम कब्र में डाल देते हैं तो ये पहले मिट्टी था, अब मिट्टी बन गया। ये इरशाद है शेख अकबर मोहियुद्दीन इब्ने अरबी का। आप फरमाते हैं इंसान अपने कल्ब और रूह के एतबार से मुंतकिल होता है, जिस्म के एतबार से मुतगैर होता है। जिस्म अपनी सूरत बदल लेता है, पहले मिट्टी था फिर मिट्टी बन जाएगा। कल्ब और रूह मलय आला से अल्लाह के पास से आए थे, अब वो वहां जाएंगे। मौत किसको है? तीनों चीजों में से किसी एक के नाम के साथ भी अल्लाह ने मौत का जिक्र नहीं फरमाया। तो बतला दिया कि मौत किसको आती है। जिस्म तो सब रखते हैं, सबको मौत आती है। रूह तो सब रखते हैं, सबको मौत आती है। कल्ब सब रखते हैं, सबको मौत आती है, मगर नफ्स का मसला आने के बाद, नफ्स का तकाजा यह है कि जो जिस्म रखा तब भी मरा, कल्ब रखा मरा, रूह रखा मरा, मगर जो नफ्स रखा, नफ्स के साथ जिस्म रखने वाले को मौत है, नफ्स के साथ रूह रखने वाले को मौत है, नफ्स के साथ कल्ब रखने वाले को मौत है। जो नफ्स को हटा दिया, उसका नफ्स अपनी जिंदगी ही में मौला के मंशा में फना हो गया, मौला की मर्जी में फना हो गया, मौला के इरादे में फना हो गया, मौला के अहकाम में फना हो गया, मौला के हर हर मंशा पर, उसकी हर मर्जी के तहत अपने नफ्स को जो कुर्बान कर दिया, इस तरह कुर्बान करते हुए अपने नफ्स का मार दिया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के इस आयत के दूसरे मरहले को सामने रखकर, दूसरे रुख को पेश करते हुए फरमा रहा है, जो अपने नफ्स को पहले मार दिया उसको हजार मौत आने के बाद भी मौत नहीं रहेगी, उसको मौत नहीं आएगी, नफ्स ही नहीं है मौत आने के लिए। नफ्स का मतलब ही यह है, नफ्स का मतलब यह है, जब हम कोई काम करते हैं वहां अपनी ख्वाहिश आ जाए फिर वो नफ्स है, वो नफ्स है। गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी से सबसे बड़ा दर्द इसलाह है नफ्स का मिलता है। हम गौर नहीं करते इस बात पर, वो शख्स जो मां पेट से वली है, जिसके दुनिया में आने से पहले उसकी करामतें जाहिर हो गई, ऐसी हस्ती दुनिया में वजूद बाबरकत अभी नहीं है, उससे पहले अल्लाह तबारक व तआला करामतों को जाहिर किया, ऐसी हस्ती 25 साल तक ऐसे रियाजतें किए, ऐसे मुजाहदे किए कि कायनात दंग है। खुद गौसे आजम इशारत फरमाते हैं, नफ्स को मुजाहदे में डालने के जितने रास्ते थे, मैं उन रास्तों में से नफ्स को आजमाने के लिए, उसको मुजाहदे में डालने के लिए कोई एक रास्ता भी कभी नहीं छोड़ा। हमारे शेख फरमाते हैं
غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اپنے نفس کو اتنا تابع بنائے, اپنے نفس کو مولا کے سامنے جھکانے کا اتنا درد دیے کہ وہ نفس آخر پکار کا کہنے لگا, اے عبد القادر مجھے چھوڑ دو, مجھے چھوڑ دو, تم جیسا بولو گے ویسا کروں گا, کبھی تمہارے اندر خیال بھی تمہارے مولا کے خلاف آنے نہیں دوں گا. جب اس یہ بات نفس اندر سے بولا تو اس کے بعد آپ نکل کے آئے وہاں سے. بندہ مولا کا دوست کیسے ہو گیا؟ دوست ایک انسان جو پیدا ہوا نطفے سے, جس کی فطرت میں نجاست ہے, جس کی فطرت میں غلاظت ہے, جس کے اندر کوئی خوبی نہیں ہے, ایسے بندے کو اللہ کہہ رہا ہے کہ نحن اولیاؤکم, تم ہمارے دوست ہو. اس سے بڑا تمغہ کیا ہونا چاہیے؟ اللہ ایک نجیس اور نطفے کو وہ کہہ رہا ہے کہ تو میرا دوست ہے. وہ ذات جو سبحان اللہ یما یصفون ہے, جو ذات جو اللہ اکبر ہے, ایسی ذات کہہ رہی ہے کس سے؟ جس کے پیدائش سے لے کر مرنے تک جس کی ہر حرکت میں غلاظت اور نفسانیت کے ساتھ کچھ نہیں ہے. پھر کب بندہ دوست کب ہوتا ہے؟ صرف درمیان میں ایک پردہ ہٹا دے اپنے خودی کا, میں ہوں میرا ہے, یہ پردہ اگر ہٹ جائے تو پھر وہ اسی وقت ولی ہو گیا, اسی وقت ولایت اس کو مل گئی, اسی وقت اس کو سب مل گیا. اب دیکھیے قرآن بتا رہا ہے کل نفس, ہر نفس کے رکھنے والے کو ہے. اولیاء اللہ کون ہے؟ ولی اس لیے نہیں مرتا کہ وہ ولی بنا ہی اس وقت ہے کہ جب اس کا نفس مر چکا ہے. اس کا نفس اگر زندہ ہو, نفس کے زندہ رہتے ہوئے ہو, کبھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. ادھر نفس مرا ادھر مولا سے دوستی ہو گئی, ادھر نفس کی کو فنائیت ملی ادھر مولا سے دوستی وابستہ ہو گئی, یہ دو ایک ساتھ ہے. جب اس کو اس کا نفس مر گیا مولا سے دوستی ہو گئی, تو پھر اس کو موت آنے کے لیے جو نفس تھا وہ تو ختم ہو گیا. اب یہ دنیا سے جو چلے گئے, ہماری نظر صرف جسم پر ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. ہم اپنے میں بھی وہی دیکھتے ہیں, پیر کو بھی دیکھیں تو اسی نظر سے دیکھتے ہیں. پیر وہ ہوتا ہے, میں تشریح نہیں کر رہا ہوں, اتنی صلاحیت بھی نہیں ہے, جو ارشادات سنے ہیں وہ نقل کر رہا ہوں. پیر وہ ہوتا ہے جو مولا کے اتے پتے سے باخبر ہو, جو اپنے مولا سے واقف ہو, جو مولا کی خبر رکھتا ہے, جو خالق نفس جو ہے وہ مولا کی خبر رکھتا ہے. تو کیا اہل نفس کی خبر نہیں رکھ سکتا؟ اس میں تو کوئی بات ہی نہیں ہے سوچنے کی. مولا کے پتے پتے تو ہے, مخلوق کے پتے نہیں ہے, یہ تو نہیں ہو سکتا, یہ تو بالکل نہیں ہو سکتا. تو ولی وہ ہوتا ہے جس نے اپنی زندگی مولا کے منشا کے تحت کر دی ہو. اسی لیے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, یہاں آنے کے بعد غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں, اس مقام پر آنے کے بعد جب نفس مولا کے اتنا تابع ہو گیا, آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی بھی کام جب تک میرا مولا نہیں کہتا میں نہیں, اس وقت تک نہیں کرتا. آپ نے ایک مرید کو بازار بھیجا اور کہا کہ ایسا کپڑا خرید کے لاؤ جو ایک گز ایک دینار کا ہو. دینار سونے کے سکے کو کہتے. ایک مرید تھا, وہ گیا بازار اور جا کے کہنے لگا ایسا کپڑا بتاؤ جو ایک دینار کا ہے. تو اس نے کہا کہ کیا تم بادشاہ کے غلام ہو؟ تو مرید نے کہا, جو غوث پاک کا مرید تھا اس نے کہا, بادشاہ کا تو غلام نہیں, بادشاہوں کے بادشاہ کا غلام ہوں. بادشاہ کا غلام نہیں ہوں, غوث پاک کا غلام ہوں. تو کہنے لگے بھئی یہ فقیر, اس کے دل میں خیال آیا اس تاجر کے دل میں کہ یہ غوث پاک کا غلام ہے, یہ پیر ہو کر اتنے مہنگے کپڑے اور وہ بھی ایک گز ایک دینار کا, پورا لباس ایک دینار میں کئی لباس بن جاتے, ویسا ایک گز ایک لباس, ایک گز ایک دینار کا, یہ تو بادشاہ بھی نہیں پہنتے. دل میں خیال آیا, ادھر دل میں خیال آنا تھا اسی مقام پر جہاں اس کا پیر زمین پر تھا, زمین سے ایک کیلا میخ جو ہوتا نا, میخ ظاہر ہوا اور اس کے تلوے میں پھنس گیا. تلوے میں صرف نہیں اٹکا, تلوے سے گزرتا ہوا پیر کے اوپر آ گیا, اتنا بڑا کیلا تھا. پریشان ہوا, خون بہنے لگا, وہ سمجھ گیا چونکہ غوث پاک کے کرامات وغیرہ بہت زیادہ مشہور تھے, میں بڑے پیر کے بارے میں کچھ نازیبا سوچ لیا تھا, اس لیے یہ حجر ہوا میرا.
वो कपड़ा तो दे दिया और फिर उसके साथ मुरीद के साथ गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के खानकाह पे हाजिर हुआ। जैसे ही वह हाजिर हुआ तो गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको देखा, मुस्कुराकर कहने लगे और फरमाया, आए अल्लाह के बंदे, तू किस पर एतराज कर रहा था? तू ये समझ रहा था कि मैं अपनी ख्वाहिश से अपने खुद नुमाई के लिए ये कपड़े पहन रहा हूं? तू ये सोचा था? हरगिज नहीं, मैं तो कई बार इस बात की नफी कर चुका हूं, मैं कई बार अपने दिल से इस बात को निकाल चुका हूं कि मैं अपने ख्वाहिश से एक तागा भी नहीं खरीदूंगा, मगर क्या करूं, मेरा परवरदिगार मुझे खस्मे दे दे कर कहता है, बिहक्की आली का इल्बत कमीसन विरातु बिदीनारिन, आए अब्दुल कादिर, एक ऐसा कपड़ा खरीदो कि तुम बगदाद में ऐसे मुअज्जब हो जाओ कि तुम्हारा जो कपड़ा तुम तो खरीदते हो उस कपड़े की मिसाल बादशाह के जिस्म पर भी ना हो। ऐसा कपड़ा खरीदो जिसका एक गज एक दीनार के बराबर हो। मेरा मौला मुझे कहता था मगर मैं उस बात को कबूल नहीं करता था कि मौला मैं तेरे सामने चहरने वाला आजिज बंदा हूं, मैं फकीर बंदा हूं, मेरे पास कुछ ना हो, मैं अबदियत वाला बंदा हूं, मगर मैं इस तरह का कपड़ा कैसे पहनूं? जब बार बार मैं ये कहता तो मेरा परवरदिगार मुझे कसम देकर कहता, ऐ अब्दुल कादिर, तुम्हें मेरी कसम, मैं चाहता हूं कि तुम ऐसा कपड़ा पहनो। कपड़ा पहनने के लिए मौला मना कर पहनाता है, वो मकाम गौसे पाक का है। बहुत से औलिया अल्लाह ने गौसे आजम पे बहुत कुछ लिखे हैं, समझने के लिए हमारे जहन हमारे अकल काफी नहीं है। गौसे आजम जुहूर मोहम्मदी का नाम है, ये लिखा लोगों ने। सरकार दो आलम के दूसरे जुहूर का नाम गौसे आजम है, ये लोगों अकाबरीन ने लिखा। क्यों लिखा? अपने नफ्स को इतना फना कर चुके हैं, अपनी मंशा बिल्कुल छोड़ दिए हैं, अपने आप से जो बात दिल अंदर से आती है कभी उस पर अमल नहीं किए, वो बात तलाश किए जो आखा है दो जहां की जात से मिलती है। अब ये वाक ये कलिमा हम बारहा सुनते हैं, गौसे पाक का इरशाद फरमाते हैं, कदमी हादी अला रकबति कुल्ली वलीला, आप जो फरमाते हैं कि मेरा कदम हर वली के गर्दन पर है, हर जगह सुनेंगे आप, इसका मतलब आप कहीं नहीं ला सकते। कदमी मेरा कदम हर वली के गर्दन पर है, कहीं से कोई रिवायत नहीं है कि किसी वली के गर्दन पे गौसे आजम का कदम था, निशान था, ऐसी कोई रिवायत नहीं है, कहीं किसी वाक्य में नहीं है। फिर इस बात का क्या मतलब है, कदम का क्या मतलब है? पूरी दुनिया आप जाइए जहां भी तकरीरें होती है, ये सिर्फ उसको मिलता है जो औलिया के दर से निस्बत रखता है, ये औलिया के फैजान से मिलता है। ये वाकया बोलना, ऐसा बोले थे, वैसा बोले थे, करामतें बोले थे, क्या मतलब है उसका, उसका क्या मतलब है? गौसे आजम जो फरमा रहे हैं मेरा कदम हर वली के गर्दन पर है, बहुत से लोगों ने इसका यही मतलब निकाला कि भाई ये तो फखर और तकब्बुर की अलामत है। उस दौर के बाद अहले इल्म ने भी इस पर एतराज किया कि ये तो फखर और तकब्बुर की नुमाइश है, ऐसा नहीं कहना चाहिए कि भाई कोई शख्स अपना पैर किसी गर्दन पर रखना चाहता है, कोई इसको पसंद करेगा कि किसी के कदम का निशान मेरे गर्दन पर हो? कोई पसंद नहीं करता। इसके मतलब को नहीं समझे जो बोल रहे हैं, वो भी नहीं समझे जो एतराज कर रहे हैं, वो भी नहीं समझे कि कदम का मतलब क्या है। कदम का मतलब हमारे शेख फरमाते हैं कि कदम मकाम फना को कहते हैं, मकाम फना को कहते हैं, फना होने की जगह को कहते हैं। और गौसे पाक फरमाते हैं कि लिकुल्लि वलीन लहू कदम व इन्नी आला कदमिन नबी बद्रिल कमाली, हर वली किसी ना किसी नबी के कदम में फना होता है, हर नबी किसी ना किसी नबी के औसाफ में फना होता है, हर वली किसी ना किसी नबी के औसाफ में अपने आप को गुम करता है, मगर मेरे फना होने का जब मकाम आया, जब मैं अपने नफ्स को फना करना चाहा, मैं जब अपने मंशा को फना करना समझा, मैं जब अपने इरादे को फना करना चाहा, तो मैंने किसी और नबी का इंतखाब नहीं किया बल्कि के नबी आखाए को जहां के कदमों पर अपने आप को निछावर कर दिया। मैं वहां फना हुआ जहां आखाए को जहां फना हुए, कितनी बड़ी बात है। मैं कहां फना हुआ? मैं अपने नफ्स को उसी रास्ते के ताबे कर दिया जहां पर आखाए को जहां के नक्शे कदम है, वहां मैं फना किया अपने आप को। तो फिर क्या हुआ? यह कदम गौसे आजम कहां फना हुआ? मकामे मोहम्मदिया में फना हुआ।
हकीकत मोहम्मदिया में जो कदम फना हुआ, अल्लाह तबारक व ताला उस कदम को सारे औलिया के गर्दनों पर सब कर दिया। तो ये कदम किसका कदम है? कदम कदम गौसे आजम नहीं है। अरे कपड़ा पहनने के लिए अल्लाह कसमें देकर कहता है, ये जुमला क्या आपने नफ्स से कहे थे? अपने नफ्स से कहे थे, मौला के हुक्म से कहे थे, मौला की जुबान से कहे थे। हदीस कुदसी है, सही बुखारी शरीफ और मुस्लिम में रिवायत है, माजाल अब्दी यतकर्रबु इलैया हत्ता उहिब्बहु फइज़ा अहबबतुहु कुंतु समाअहु अल्लज़ी यस्मउ बिही व बसरहु अल्लज़ी यबसुरु बिही व यदहु अल्लती यबतिशु बिहा व रिज्लहु अल्लती यमशी बिहा। मेरा बंदा जब अपने नफ्स के मंशा को खत्म करते करते, अपने नफ्स को फना करते करते, अपनी चाहतों को कुर्बान करते करते, अपने ख्वाहिशों को कुर्बान करते करते मेरे राह की तरफ, मेरे कुर्ब की तरफ पहुंचता है, तो एक ऐसा मकाम आ जाता है वो जब सारे इरादे अपने नफ्स के खत्म कर देता है, अपने नफ्स के सारे ख्वाहिशात तबाह कर देता है, तो वो मकाम आता है कि बंदा मुझसे मोहब्बत करने की जरूरत नहीं, मैं खुद बंदे से मोहब्बत करने लगता हूं। जब मैं बंदे से मोहब्बत करता हूं तो इसका मतलब क्या है? मैं उसके कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है, मैं उसकी आंख बनता हूं जिससे वो देखता है, मैं उसका हाथ बनता हूं जिससे वो करता है, हद तो ये कि मैं उसका पैर बन जाता हूं जिससे वो चलता है। अल्लाह बंदे का पैर बन गया। ये हदीस कुदसी है, बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ हजारों किताबों में है, किसी को इनकार करने की मजाल नहीं। अगर यह हदीस किसी और किताब में होती तो फौरन कह देते, समझ में नहीं आया तो करने का काम क्या है? जो चीज समझ में नहीं आई उसको समझने की कोशिश हम नहीं करते, उठा के उसको नजरअंदाज कर देते। यह भी एक बहुत बड़ा नफ्स का धोखा है कि मुझे समझ में नहीं आई, ये बात समझने वाले कौन है इसके कदम पर जाकर पहुंचू, वो तो करना था। अल्लाह कह रहा है मैं उसका पैर कदम हो जाता हूं जिससे वो चलता है। अब गौसे आजम जो ये फरमा रहे हैं, मेरा कदम हर वली के गर्दन पे है, ये कदम किसका कदम है? अल्लाह के मंशा के मुताबिक। यह हदीस कुदसी अल्लाह कह रहा है, अल्लाह कह रहा है। अब यहां गौसे आजम से बढ़कर तो यह मकाम विलायत किसी को नहीं है, तो गोया अल्लाह कहता है मेरे गौस का मैं हाथ बन जाता हूं जिससे वो चलता है, मेरे गौस का मैं कान बनता हूं जिससे वो सुनते हैं, मैं उसकी आंख बनता हूं जिससे वो देखते हैं, उसका कदम बन जाता हूं जिससे वो चलते हैं। कदम इल्म में फना होने को कहते हैं, जहां वो फना हुए उसका मतलब यह है। तो मैं आखाए दो जहां के तालीमात में फना हुआ, सारे औलिया को चाहिए कि वो अब मेरे कदम में फना हो, गोया के वो आखाए दो जहां के कदम में फना है, और ये कदम अमौला का कदम है। हदमी हादही अला रकबती कुल्ली वली गिल्लाह का मतलब ये है, हम फना किसको समझते हैं? वो लोग जो अहले नफ्स है उनको फना है। मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन अव उन्था व हुवा मुमिन, जो नेक अमल करे और ईमान ने पुख्ता हो, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, हम उसको पाकीजा बेहतरीन हयात अता फरमाते हैं, पाकीजा हयात। अब बताएं, जो कदम को अल्लाह अपना कदम कर कह रहा है उसको अल्लाह ताला बिगाड़ता? हम अब किसी चीज को मेरा बोल दिए, किसी चीज को मेरा बोल दिए, उसको कभी तबाह होने नहीं देते। अपने बच्चों का कितना ख्याल रखते, एक 10 रुपए की दस्ती भी खरीदते हैं उसके बारे में हमारा यह जहन होता है कि यह मेरा है, तो हर वक्त उसका ख्याल रखते, कभी भूल गए तो तलाश करते उसके ख्याल में कि कहीं खो गई है। वैसे तो 1000 दस्तियां खरीद सकता है, वो मालदार है, उसके बावजूद उसका ख्याल है कि मैं ये खरीदा हूं, यह मेरी चीज है। जिस कदम को अल्लाह अपना कदम कहे, जिस हाथ को अल्लाह अपना हाथ कहे, जिस आंख को अल्लाह अपनी आंख कहे, जिस कान को अल्लाह अपनी कान कहे, वो कभी फना हो सकता है? ये क्यों कह रहा है? वो लोग जो अपने कान से सुनना छोड़ दिए, नफ्स से सुनना सुनना छोड़ दिए, जब सुनते थे तो मौला के समाप्त का इस्तेजार हो, जब देखते हो तो मौला के देखने का इस्तेजार हो, जब करते हो तो मौला के कुव्वत का इस्तेजार हो, इसी का हाथ अल्लाह बनता है, इसी की आंख और कान अल्लाह बनता है। हजरते ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह का नाम बड़ा मशहूर है नक्शबंदी सिलसिले में। आपका असल नाम ये बाकी बिल्ला नहीं है, असल नाम आपका रज़ियुद्दीन है, आपका असल नाम रज़ियुद्दीन है। ये नाम कैसा पड़ा, ये नाम आपका कैसा मिल गया? उसका एक वाकिया है कि आपके एक मुरीद ने एक मकाम पर पूछा कि हजरत फना क्या है और बका क्या है।
तो आपने फरमाया ये बात मैं समझाऊंगा तो तुम्हें समझ में नहीं आएगी, मैं तुम्हें मुशाहदे में बतला दूंगा। ये हजरत मुजद्दिद अल्फसानी रहमतुल्लाह अलैह के पीर है। तो जब आपने फिर फरमाया कि जब मेरी वफात हो जाए और मेरा जनाजा पढ़ने के लिए जो शख्स आएगा उससे तुम इसका जवाब ले लो, ये फरमाया। और वो इंतजार करने लगा। जब वफात हो गई तो आपने वसीयत की थी कि एक शख्स आएगा निकाब पोश, निकाब ओढ़ कर आएगा, वो मेरा जनाजा पढ़ाएगा। ये वाकया हुआ। जब इंतजार कर रहे थे तो घोड़े पर सवार एक शख्स निकाब ओढ़ कर आया, जनाजा पढ़ा दिया और जाने लगा। तो ये मुरीद इंतजार में था कि फना बखा को समझू तो क्या चीज है। तो फिर उसने घोड़े का लगाम पकड़ लिया और कहा कि हजरत मेरे शेख से मैंने सवाल किया था मगर उसका जवाब आपसे लेने को कहा। कहा कि क्या सवाल है? कहा फना क्या है, बका क्या है? तो उन्होंने अपना निकाब उठाया तो वो मुरीद देखकर हैरान हो गया। वो कोई और नहीं था, वो खुद ख्वाजा बाकी बिल्ला ही थे। कोई और नहीं थे, वो खुद ख्वाजा बाकी बिल्ला। कहने लगे ये जो जनाजे में है वो फना है और ये पढ़ा कर जा रहा है ये बका है। कौन गए हैं? सारी दुनिया देखी के मर गए। यही सिर्फ अकीदा है। औलिया को बेखबर समझे इसलिए उनके फैजान से महरूम है। आज गौसे आजम का फैजान, फैजान का मतलब गौसे आजम का खुद यहां मौजूद होना है। फैजान नूरी का मतलब खुद हजरत नूरी यहां मौजूद है। ये फैजान का मतलब है। वो बगदाद में हो, वो हैदराबाद में हो और यहां फैजान हो, ऐसा नहीं हो सकता। फैजान एक सिफत है, वो जिससे मिलती है वो भी यहां होते हैं। वो कहीं और फैजान कहीं, ये नहीं हो सकता। ये हम सिर्फ जिस्म का एतबार किए, सुबह से उठे शाम तक जिंदगी गुजारे सिर्फ इस जिस्म के खाने के लिए पहनने के लिए, हमारे पास इसके सिवा कोई और सोच नहीं है, अपने खल्क की तरफ नहीं गए। फना किससे होते हैं नहीं मालूम। ये फना का मतलब बार बार लफ इस्तेमाल कर रहा हूं, मिट जाना, खत्म हो जाना, ये मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है अपने नफ्स की ख्वाहिश खत्म कर देना। इसका तरीका क्या है? इसका तरीका, इसके लिए हजा एक लफ्ज में हमारे शेख ने सारा मसला फलसफा खोल दिया। इताअत रसूल से नफ्स झुकता है। तो किसी की इताअत करना, किसी के फरमा बरदारी में बंधे जाना, किसी के फरमा बरदारी में। लोग जो अल्लाह वालों से बैत करते हैं, क्यों बैत करते हैं? अपने आप को बिकवा देते हैं। क्यों बिकाते हैं? अब से मेरा कुछ नहीं है, जो आप कहें वही मेरा है, जो आप फरमाए वही मेरा मंशा है, जो आप रास्ता बताए उसी रास्ते पर मेरी जिंदगी है। इसको तो गौसे आजम ने भी अपनाया। किसके लिए आपने इख्तियार किया? पैदाइशी आप वली है, उसके बावजूद आपने रास्ता क्या इख्तियार किया? पीरों के पास गए, एक के पास नहीं, दूसरे के पास, दूसरे के पास नहीं, तीसरे के पास। 11 पीरों के आप मुरीद हुए, 11 पीरों के आप मुरीद हुए। सादात का अकड़ भी नहीं था। अब जिसको अकड़ होता उसको यह मकाम नहीं मिलता दोस्त, जो जितना अंदर झुका हुआ रहता। गौसे आजम के बहुत से वाकियात सुनने से मालूम होता कि भाई बड़े तकब्बुर वाले थे। लोगों ने इस बार किताबें लिखी हैं, बड़ा जाम होता था उनको, उनके विलायत का। ये जाहिर में होते थे, कभी खलवत में जाकर सोहबत में देखते तो मालूम होता कि उनकी रातें कैसी गुजरती। सोहबत में रहने के बाद मालूम। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, आखिरी बात अर्ज करके खत्म करूंगा, हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह उसी दौर के हैं। आप फरमाते हैं, गुलिस्तान आपकी बहुत मशहूर किताब है, उसमें खुद आप लिखते हैं कि मैं हज के लिए गया था, मेरे कई और साथी थे, तो हमने एक मरतबा फजर की नमाज पढ़ने के बाद, चूंकि कोई और नमाज पढ़ने का मौका नहीं होता इसलिए तवाफ करते थे, तवाफ करने लगा तो मैंने एक शख्स को देखा कि वो खाने काबा के चादर से लिपट कर जारो खतार रो रहा है और कह रहा है कि अल्लाह तेरे जमीन पर उतने जर्रात नहीं है जितने मेरे गुनाह हैं, तेरे आसमान पर उतने सितारे नहीं है जितने मेरे गुनाह हैं, तेरे जमीन के दरख्तों पर उतने पत्ते नहीं है जितने के मेरे गुनाह हैं। ये कह कह कर रो रहा था, सारे लोगों को तरस आ रहा था कि भाई ये कैसा गुनाहगार शख्स होगा। फजर की नमाज के बाद से लेकर जोहर की नमाज तक तौबा और इस्तिग़फ़ार में लगे हुए हैं। कौन है किसी को पता नहीं। जोहर की नमाज जब पढ़ लिए, जोहर की नमाज के लिए भी वो शख्स चेहरे पर निकाब था,
चेहरे पर रुमाल था, किसी को चेहरा नजर नहीं आया। जोहर की नमाज पढ़ लिए, नमाज से फारिग होने के बाद फिर खाने काबा के चादर से लिपटे हुए फिर जारो कतार रो रहे हैं, अपने गुनाहों को कह रहे हैं कि गुनाह क्या है बता रहे नहीं, अरे अल्लाह मेरे इतने गुनाह है कि जमीन व आसमान में उसकी गिनती के लिए कोई और मखलूक नहीं है। फिर जोहर से असर, असर से मगरिब, मगरिब से ईशा, जब ईशा पढ़कर फिर वो शख्स खाने काबा के पर्दे से लिपट गया तो अब देखिए कि सुबह से रो रहा है ये शख्स, अब फिर छोड़ देंगे तो फजर तक यही हाल इसका होगा। हजरत शेख साजी फरमाते मैं उनके पास अपने साथियों को लेकर गया और उनके कांधे पर हाथ रखकर दिलासा देकर कहने लगा, अरे अल्लाह के शख्स, अल्लाह के बंदे, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, उसने फिरौनों को मोहलत दी, उसने नमरूदों को मोहलत दी, वो नमरूद और फिरौन जैसों की तौबा का इंतजार कर रहा था, तू तौबा करेगा तो क्यों नहीं कबूल करेगा, अल्लाह तुझे जरूर माफ कर देगा, तेरे जितने भी गुनाह हो माफ कर दे। सब ये समझ रहे कि ये इस दुनिया का सबसे बड़ा गुनाहगार है। जब ये कह रहे थे हजरत शेख सादी दिलासा देकर कि तेरी तौबा कबूल हो जाएगी, यकीन कर अल्लाह की रहमत से उम्मीद रख, तो वो आप फरमाते हैं कि वो शख्स अपने चेहरे को पोछता हुआ अपने रुमाल को हटाया तो उस चेहरे को देखकर गश खाकर गिर गए हम, उस चेहरे को देखकर गश खाकर हम गिर गए कि वो चेहरा किसी और का नहीं, वो महबूब खुदा महबूब सुभानी गौसे आजम का चेहरा था, वो जाते गिरामी, वो जाते गिरामी। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह कुछ लोगों ने पूछा कि आपके गशी का सबब क्या है, तो कहने लगे ये वो हस्ती है जो बैठने के लिए भी अल्लाह के हुक्म का मुंतजिर है, जो ठहरना चाहे तो भी मौला के हुक्म के मुंतजिर होते हैं, जो लिबास पहनना चाहे जब तक अल्लाह कसमें दे देकर कहता नहीं उस वक्त तक न लिबास पहनते न सोते न कुछ खाते, ऐसा पर ऐसा बेनफ्स वाला शख्स अपने आप को अल्लाह की बारगाह में इस तरह आजीजी और इंकिसारी के साथ पेश कर रहा है, अपने आप को इतना जलील और कमतर समझ रहा है कि उसने कायनात के हर मखलूक को अपने गुनाह के सामने कम कर दिया है। हमने देखा तो ये गौसे पाक थे, जब ऐसी हस्ती का ये आलम है तो हम तो हर पल गफलत में रहते, हमारा आलम क्या होगा। हमने कभी अपने आप को आखिरी मकाम से नीचे नहीं समझे, वो किसी भी मकाम पर अपने को नहीं रखे, उनकी खलबतें ये होती है जिनके अंदर इतनी इज्जो इनके सारी हो, कितना मार दिए होंगे अपने नफ्स को, अपने मनशा कितना फना कर दिए होंगे, तब कहीं जाकर ये मकाम आपको मिला है। अल्लाह ताला फरमाता है नफ्स जो रखता है उसको मौत का मजा चकना जरूर है, जो नफ्स नहीं रखता वो कौन होता है, उसने अपने नफ्स को मूतू कबल अंत मूतू, मौत आने से पहले तुम खुद मर जाओ, तुम खुद कैसा मारो, अपने नफ्स को मारकर, कैसा मारना है, मौला के ताबे करके मारना है। हमारे तालीमात का एक बहुत उम्दा लफ्ज है नफ्स का तारुफ हासिल करने के लिए, नफ्स इबादत किसको कहते हैं, इबादत नफ्स को ताबे हक के करना, ये इबादत है। क्या बात है, करोड़ों की जायदाद कुर्बान इस एक बात पर, करोड़ों की किताबें पढ़ेंगे तो भी ये एक बात नहीं मिल सकती, हजारों सफात उठाएंगे हजार लोगों के सोबत में बैठेंगे नहीं मिलेगी, नफ्स को जब ताबे हक के कर देंगे, चाहे वो मस्जिद में हो या बाजार में हो, चाहे वो खलवत में हो या जलवत में हो, चाहे वो किसी भी मकाम पर हो, जिस आन वो अपने नफ्स को हक के ताबे कर दिया, वो किस हालत में भी रहे वो इबादत में है। अगर वो नमाज में रहे मगर नफ्स हक के ताबे नहीं हुआ तो उसकी इबादत मैले कपड़े की तरह लपट कर उसके मुंह पर फेंक दी जाएगी। तो दोस्तों ये दर्द हमें गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत से मिलता है कि अल्लाह का वली बनना है, अल्लाह से दोस्ती कायम करना है, तो एक रास्ता है कि अपने मंशा छोड़ दे, मंशाए रसूल में अपने आप को फना कर दे, मंशाए रसूल को अपना मंशा बना ले, फिर अल्लाह तबारक व तआला ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून का मुज्दा हमको अता फरमाएगा। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह जो कुछ कहा गया सुना मुझे तौफीक अता फरमा, हमारे शेख को दोनों आलम मुमताज़ व मुअज़्ज़ज़ करम फरमा, आपका साया हमारे सरों पर तादेर बासहर वो सलामती कायम व दायम फरमा, तुझे वास्ता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का व आखिर दावाना। Thank you.